मूवीज में साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले जब मूवीज में गन रिलोड होने की आवाज निकालनी होती है तो ये दरवाजे का लॉक का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट शोले फिल्म में जब इस तांगे यानी बग्गी की आवाज बनानी थी तो उन्होंने इसे कुछ इस तरह से बनाया था। नेक्स्ट स्टार वार्स मूवी में जो ये लेजर वाली गन है उनके चलने की आवाज इन्होंने कुछ ऐसे निकाली। नेक्स्ट आपने डायनासोर की ये आवाज तो सुनी होगी। वेल ये डायनासोर की असली आवाज नहीं, इसे बनाने के लिए इन्होंने हाउलर मंकी की आवाज, लायंस के दहाड़ने की आवाज और लियोपर्ड की आवाज जैसे कई जानवरों की अलग अलग आवाजों को इकट्ठा करके उन्हें मर्ज कर देते हैं और फिर एडिटिंग की मदद से उन्हें इतनी